भैया पूरी बाइक अंदाजे में चल रही है, पता नहीं चल रहा है कुछ भी। क्या फाड़ू राइड हो रही है, मजा आ रहा है। क्या फाड़ू राइड है बेटे की। Welcome friends, this is Ashok from Rideon and we are again on to the ride. Hello friends. आज का हमारा स्टे होगा कसौली में and right now it's 9:30 I suppose. 9:30 and 13th March is the date and we are having a tea break over here. So this is the Panipat toll, Panipat ka toll. And there is a surprise ready for all of you guys. So surprise, the most awaited one, जिसकी हम सिर्फ बातें करते रहते थे, but this time the surprise is there with us. And हम थोड़ी देर में आपको surprise. I'll show you the surprise also, but you need to wait for some time till we have a tea. So today we are having one DS. We are going with one DS and other one is the Tiger. This is the Tiger in our group. So we have got a new Tiger over here. And hopefully we'll reach by 2 or 3 o'clock at Kasoli. तो आज की राइड की कहानी बड़ी खतरनाक है। मतलब बड़ी सस्पिशियस सी कहानी है आज की राइड की। हमारी राइड तो हमारी थी नहीं आज, क्योंकि अभी लास्ट वीक ही मैं उत्तराखंड से आया हूँ एक राइड करके, अच्छी खासी राइड करके। तो थोड़ा सा घर में टैं टैं पैं पैं करके निकल गए हम दोनों आज। हमें खबर मिली कि बर्फ गिर रही है और वहाँ बड़ा एंजॉयमेंट कर रहे हैं लोग, तो हम लोगों ने भी प्लान बना दिया जाने का। बाला पहुंच गया, बाला। और ये है सीठी ढाबा। सही है, कमर सीधी करने के लिए तो बढ़िया है। अम्बाला पहुंच गए हम लोग और ये है सीठी ढाबा। हम अपनी कमर सीधी कर रहे हैं। रात के 12:30 बज रहे हैं। आज की राइड हमारी बड़ी राइड होने वाली है। ये हमारी बाइक्स खड़ी हुई हैं यहाँ पे एंड वी आर एट अम्बाला विद टाइगर एंड DS। ये है सेठी ढाबा। सेठी ढाबा है। और अब आई थिंक हमको चलना चाहिए। राइड थोड़ी सी टायरिंग हो गई है क्योंकि नींद हमारी पूरी नहीं हुई, पर ठीक है, अभी 1-2 घंटे और चलेंगे, उसके बाद हम लोग रेस्ट कर लेंगे। दिल्ली से ज्यादा ठंड है, हल्की हल्की सी बारिश हो रही है। Welcome back friends, this is our second day of ride and we are at Shimla right now and आज मौसम थोड़ा साफ है, बारिश का सीन लग नहीं रहा। कल तो हल्की हल्की बारिश हो रही थी और रात को, कल शाम को हम पहुंचे थे यहाँ पे रात को 4 o'clock।
अब यहाँ से ब्रेकफास्ट करके बस निकलने वाले हैं। तो इधर कुफरी नाव। आज हमारा दूसरा दिन है राइड का और अब कुफरी में पहुंच गए हैं और यहाँ पे सब जगह स्नोफॉल हो रही है और जबरदस्त मौसम है। यहाँ पे स्नो पड़ी हुई है जगह जगह। वो देखो स्नो, ये देखो स्नो, मस्त स्नो पड़ी है। मौसम देखो। और हम यहाँ पे टी ब्रेक के लिए रुके हैं। ये देखो क्या मस्त व्यू आ रहा है। बादल कैसे नीचे उतरते आ रहे हैं। बर्फ और बादल आपस में मिक्स हो गए। और यहाँ पे खली बली दोनों बैठे हुए, खली और बली। Let's get party started now. बहुत ज्यादा दिखना बंद हो गया भैया, पूरी बाइक अंदाजे में चल रही है, पता नहीं चल रहा है कुछ भी, दिखाई नहीं दे रहा कुछ भी। पेड़ बिल्कुल बादलों में और बाइक पूरी झूम रही है। इस टाइम स्किट हो रही है, कभी भी गिर सकती है आई थिंक, पर हमें बहुत मजा आ रहा है और बादल और बर्फ आपस में मिक्स हो गए हैं। क्या फाड़ू राइड हो रही है, मजा आ रहा है। क्या फाड़ू राइड है बेटे की। This is the one I was waiting for. Look at the snowfall. सब वेदर देखो, पूरा कॉम्प्लेक्स स्नो से भर गया। जो पिक्चर हमें दिख रही है ना, वो कैमरे में रिकॉर्ड नहीं हो रही है। मौसम ने आग लगा रखी है। आग, सर्दी में आग देखिए कभी? मैं कब सर्दी में आग लगी हुई है। और सबसे अच्छी बात ये रही कि हमने सही टाइम पे सही डिसीजन किया और हम रुक गए। भाई साहब बाहर तो तबाही मची हुई है। दवाई मतलब अच्छी वाली दवाई। बहुत जबरदस्त व्यू आ रहा है बाहर।